Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to your another science session which is being organized by your Metropolitan School. Dear students, the topics which we are going to discuss in today's session are revision. Revision of unit 2 and revision of unit 8. Dear students, student of class 4, we are going to discuss the unit number 2, parts of plants and their functions. Parts of plants, actually, what are the plants? Plants are the living things, living beings. Plant, ab is unit mein hum jo discuss karenge, wo parts of plant ke jo parts hain aur un parts ke further functions. Alright, parts of plants humare paas kaun kaun se hote hain? Parts of plants, as you all know that, parts of plants mein humare first of all roots, second stem, third leaves, flowers and fruit and seeds. So, humare paas plants ke two systems hain. First, root system and the second one is shoot system. Ab ye root system aur shoot system hai kya? Inka kya difference hai? Root system wo hota hai jo under the ground system jo plant ka hota hai, wo root system hota hai. And on the other hand, what is shoot system? The system above the ground, above the surface of soil is called shoot system. Alright, to hume in dono ka difference clear ho gaya ke plant ka wo part ya wo system jo ground ke soil ke niche hota hai wo root system hota hai aur jo shoot system wo hota hai jo ground ke above the surface of soil is called shoot system. Alright, now roots and its type. Hamare paas jo root system hai usme hamare paas aati hain roots. So, ye roots jo hain ye inke kuch types bhi hain. Roots kya hoti hain, inka function kya hota hai? Root jo hoti hain wo plant ki under the surface jo plant hota hai wo roots kehlati hain. Ab unki types kya hai aur unka function kya hai? Root ka function ye hota hai ki wo water ko absorb karti hain, salt ko absorb karti hain aur unko transfer karti hain ya transport karti hain to the hamare stems and leaves or further parts of plants. Alright, ab iski types hain, two types of roots. Number one is fibrous root and number two is tap root. Ab fibrous root aur tap root mein kya difference hai? First of all, fibrous root are those roots jinki jo roots hoti hain wo stem se generate hoti hain ya arise hoti hain. Tap roots wo hoti hain jinki roots ke jo hairs hote hain ya unki jo roots hoti hain wo unke roots se hi generate hoti hain, yani inke jo fibrous root ki roots jo hongi wo unki jade roots se nahi stems se niklengi, jabki tap roots jo hoti hain unke fibers ya unki baby roots jo hoti hain wo roots se hi generate hoti hain. Now roots ke baad hamara aata hai shoot system, yani the system above the surface of soil, usme hamara include hota hai stems, leaves and flowers, fruits or seeds. To first of all hum yahan pe discuss karenge stems. Stems kis liye, stems kya hai, unka function kya hai? Stems are tube like structures present in plants. Plant ke jo tube like ya rod like structure hota hai jinme se hamare leaves arise hote hain wo hamare stems kehlate hain. Stem ka wo part, like this is a stem aur iska ye part jahan se hamari leaf arise hui hai, isko is part ko hum kahenge node. क्या कहेंगे? Node. इस पार्ट को हम कहेंगे node. And the distance between two nodes is called antinode. Antinode or internode. Or internode. The distance between two nodes is called internode or antinode. Alright. Now, then जब हमारे stem के बाद हमारे plant के structure में leaf की turn आती है. Leaves का क्या function है? वो कैसी होती हैं? Leaves are broad or like
दिस इस तरह की लीव्स होती हैं, कुछ इस तरह की ब्रॉड लीव्स होती हैं, कुछ इस तरह की थिक लीव्स होती हैं, थिन लीव्स होती हैं। तो लीव्स के बहुत सारे स्ट्रक्चर्स हैं, उनके फंक्शन हैं। अब फंक्शन क्या है? लीव्स जो है वो हमारे फोटोसिंथेसिस, प्लांट्स की फोटोसिंथेसिस में जो है वो बहुत एक अहम किरदार या बहुत अच्छा प्ले जो रोल जो है वो प्ले करती है। कैसे? लीव्स के थ्रू प्लांट अपना फूड प्रिपेयर करते हैं थ्रू द सनलाइट, थ्रू द वाटर। अब कैसे सनलाइट को कैसे कंज्यूम करेंगे, वाटर को कैसे एब्जॉर्ब करेंगे? सनलाइट को और वाटर को एब्जॉर्ब करने के लिए लीफ के सरफेस पे छोटे छोटे पोर्स पाए जाते हैं जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं, जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं। द पोर्स प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ लीफ इज कॉल्ड स्टोमेटा। ऑलराइट, स्टोमेटा के थ्रू जो है लीव्स या प्लांट अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो है वो जनरेट करता है, जिसकी मदद से प्लांट अपना फूड प्रिपेयर करता है। नाउ फोटोसिंथेसिस के थ्रू प्लांट ने अपना फूड प्रिपेयर किया, देन उसके बाद जब फूड प्रिपरेशन हो जाएगी फिर प्लांट ग्रो करेगा। ग्रो करने के बाद लीव्स के बाद जो है वो फ्लावर प्रोड्यूस करेगा। फ्लावर से हमें फ्रूट जनरेट होंगे या फ्रूट प्रोड्यूस करेगा। फ्रूट्स हमारे लिए यूजफुल हैं, तो प्लांट से हमें फ्लावर फ्रूट्स मिलते हैं। फ्लावर हम अपने डेकोरेशन में यूज़ करते हैं, ऑर्नामेंटल पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। फ्रूट जो हैं वो हम अपने फूड के लिए यूज़ करते हैं। ऑलराइट, देन हमारे पास आता है प्लांट ग्रो फ्रॉम सीड। हाउ प्लांट ग्रो फ्रॉम सीड? प्लांट जो है वो ये जो फ्लावर है इसने फ्रूट प्रोड्यूस किया। फ्रूट के अंदर इनसाइड द फ्रूट दे आर अ सिंगल सीड और सम फ्रूट कंटेन मैनी सीड्स। तो वो जो सीड्स होते हैं उनके थ्रू प्लांट अगेन ग्रो करता है आफ्टर डिस्पर्जल ऑफ दैट फ्रूट और फ्लावर। उस डिस्पर्जल के बाद इन द सॉइल प्लांट जो है वो जर्मिनेट करता है। लाइक दिस इज अ सीड। इस सीड को जब इस सीड में फूड एंड वाटर स्टोर होता है, ऑलराइट, जिसके थ्रू जब हम इसको वाटर प्रोवाइड करते हैं या इसको सनलाइट प्रोवाइड होती है तो ये फूड जो है ये बर्स्ट होता है सीड, जिसके बर्स्ट होने के बाद हमारा प्लांट जो है वो प्रोड्यूस होता है या जर्मिनेट होता है। सो यहाँ पे ये बात क्लियर हो गई दैट प्लांट ग्रो फ्रॉम सीड। सीड जब जर्मिनेट करता है, व्हेन सीड जर्मिनेट्स अ न्यू प्लांट्स प्रोड्यूस और फॉर्म। यहाँ पे हमारी ये बात क्लियर हो गई कि सीड से हमने हमारा प्लांट ग्रो हुआ और सीड हमें कहाँ से मिला? प्लांट से। तो प्लांट हमारे लिए और उसके पार्ट्स हमारे लिए, उसके फंक्शंस हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। ये सब जो है ये पूरी साइकिल अगेन जो है वो रिपीट होती है। नाउ कम टू आवर नेक्स्ट यूनिट इज यूनिट 8 एंड द यूनिट इज एयर एंड वाटर। द नेम ऑफ यूनिट 8 इज एयर एंड वाटर। वाई? अब इस चैप्टर में क्या है? इस चैप्टर में हम एयर और वाटर के बारे में डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज एयर? एयर जो है वो हमारे मिक्सचर ऑफ गैसेस, मिक्सचर ऑफ गैसेस इज कॉल्ड एयर। हमारे जो एयर है उसमें बहुत सी गैसेस के मिक्सचर होते हैं, लाइक ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड एंड सो ऑन। तो जो मिक्सचर ऑफ गैसेस होते हैं वो मिलकर एयर बनाते हैं। देन फिर जब वो एयर कुछ उसके जो ब्लैंकेट बनते हैं तो वो हमारे कहलाते हैं ब्रिजेस या उसका फ्लो। ऑलराइट, देन फिर हमारे पास आता है लैंड ब्रीज एंड सी ब्रीज। अब लैंड ब्रीज, व्हाट इज लैंड ब्रीज एंड व्हाट इज सी ब्रीज? नाउ लैंड ब्रीज इज दैट जब एयर का फ्लो थ्रू लैंड टू सी होता है तो वो फ्लो कहलाता है लैंड ब्रीज। ऑन द अदर हैंड, जब एयर का फ्लो थ्रू सी टू लैंड होता है तो वो फ्लो कहलाता है सी ब्रीज। बिकॉज ये जो लैंड ब्रीज है ये नाइट ड्यूरिंग नाइट टाइम होता है, जबकि सी ब्रीज जो है वो ड्यूरिंग डे टाइम होता है। ऑलराइट, फिर क्या होता है कि ये जो लैंड ब्रीज और सी ब्रीज होते हैं इसमें एयर के साथ साथ वाटर की एवेपोरेशन भी होती है। व्हाट इज एवेपोरेशन? एवेपोरेशन इज द प्रोसेस इन विच वाटर कन्वर्ट्स इनटू वाटर वेपर्स
वाटर वेपर्स में कन्वर्ट होना कहलाता है इवेपोरेशन. प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ वाटर इनटू वाटर वेपर्स इज कॉल्ड इवेपोरेशन. इवेपोरेशन के बाद हमारे पास एक और प्रोसेस है कंडेंसेशन. नाउ व्हाट इज कंडेंसेशन? इवेपोरेशन तो हमें समझ आ गया, अंडरस्टूड है. वाटर कन्वर्जन ऑफ वाटर इनटू वाटर वेपर्स इज कॉल्ड इवेपोरेशन. नाउ व्हाट इज कंडेंसेशन? कंडेंसेशन द प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ वाटर वेपर्स इनटू वाटर लाइक इंटरचेंज ऑफ स्टेट. सो द रिवर्स प्रोसेस ऑफ इवेपोरेशन इज कॉल्ड कंडेंसेशन. वाटर का वाटर वेपर्स में चेंज होना इवेपोरेशन, वाटर वेपर्स का वाटर में चेंज होना वापस कंडेंसेशन. अब जो है हमारी ये इवेपोरेशन भी हो रही है हमारे एनवायरनमेंट में और हमारी कंडेंसेशन भी हो रही है. तो ऑब्वियसली हमारे सराउंडिंग में एयर और वाटर का एक बहुत ज़बरदस्त साइकिल चल रहा है जिसके थ्रू हमारे क्लाउड्स फॉर्म हो रहे हैं. क्लाउड्स कैसे फॉर्म होते हैं? जब हमारे वाटर वेपर्स हमारे एयर से कॉन्टैक्ट करते हैं तो हमारे क्लाउड फॉर्म होते हैं जब वो कूल डाउन हो जाते हैं. देन क्या होता है कि जब रेनफॉल होती है या स्नोफॉल होती है और जब हमारे सरफेस ऑफ अर्थ पे आती है तो वो रेन जो है वो वाटर के फॉर्म में होती है, जबकि स्नोफॉल जो है वो स्नो की या आइस के फॉर्म में होती है. तो वो जब सरफेस पे आती है तो वो मेल्ट हो जाती है और जब रेनफॉल होती है तो वो होती ही वाटर के फॉर्म में है. तो वो क्या होता है कि जो वो वाटर फ्लो होता है वो वाटर रन्स करता है लेक्स और रिवर्स में. ऑलराइट, फिर उस वो वाटर लेक्स और रिवर में जाने के बाद जब इवेपोरेट होता है, वाटर कन्वर्ट होता है वाटर वेपर्स में, तो वो एयर से कांटेक्ट करने के बाद हमारे क्लाउड फॉर्म करता है ड्यू टू सनलाइट. ऑलराइट, देन हमारे पास हेलस्टोन्स. हेलस्टोन्स क्या होते हैं? जब हमारी रेनफॉल होती है इन विंटर, जो जहाँ पे ठंड, जिन इलाकों में ठंड ज़्यादा होती है वहाँ पे जो हमारी रेनफॉल होती है, ठंड की वजह से वो जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वाटर ड्रॉपलेट्स वो आइस बन जाते हैं. तो वो जो ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर बिकम आइस आर कॉल्ड हेलस्टोन्स. इसी तरह हमारी स्नो होती है, स्नो थोड़ी सॉफ्ट होती है. वही होता है कि रेनफॉल रेन के जो ड्रॉपलेट्स होते हैं जब वो किसी ठंडी जगह पे फॉल करते हैं तो वो स्नो में कन्वर्ट हो जाते हैं. ऑलराइट, देन फिर जब ये हमारी रेनफॉल होती है या वाटरफॉल होती है तो ये इसमें जो वाटर होता है प्रेजेंट वो प्योरीफाइड नहीं होता. तो उस वाटर को प्योरीफाई करने के लिए हमें अपने यूज़ के लिए हम उसको प्योरीफाई करते हैं. तो उसके कुछ मेथड्स हैं प्योरीफिकेशन ऑफ वाटर के. चार मेथड्स हैं. हियर वी हैव फर्स्ट वन इज़ बॉइलिंग, द सेकेंड वन इज़ फिल्ट्रेशन, थर्ड वन इज़ डिसेंटेशन एंड सेडिमेंटेशन, द फोर्थ वन इज़ क्लोरिनेशन. द फर्स्ट वन एंड द सिंपलेस्ट वन इज़ बॉइलिंग. जब हम वाटर को हीट प्रोवाइड करते हैं तो वो बॉयल होता है, उसके जर्म्स किल हो जाते हैं. तो ये फिल्टर हो गया, फिल्ट्रेशन ऑफ वाटर हो गई. देन द सेकेंड वन इज़ वाटर में जब सॉइल के क्रिस्टल्स या सैंड के क्रिस्टल्स पाए जाते हैं तो हम उसको स्टे करवाते हैं किसी कंटेनर में, तो उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो सेटल डाउन हो जाते हैं इन द कंटेनर. देन ये हो गया डिसेंटेशन. फिर जब उसको उस वाटर को हम सेपरेट कर लेते हैं उन पार्टिकल्स से तो वो हमारा हो जाता है सेडिमेंटेशन. देन हमारे पास आता है फिल्ट्रेशन, प्रोसेस ऑफ फिल्ट्रेशन. फिल्ट्रेशन के प्रोसेस में क्या होता है? हम फिल्ट्रेशन के प्रोसेस में फ़िल्टर पेपर का यूज़ करते हैं. फ़िल्टर पेपर का यूज़ कैसे करते हैं? हमारे पास जो वाटर है उसमें सैंड पार्टिकल प्रेजेंट हैं, हम उस वाटर को फ़िल्टर पेपर के थ्रू पास करवाएंगे. जब पास करवाएंगे तो उसमें सैंड पार्टिकल्स फ़िल्टर पेपर में स्टक हो जाएंगे, जबकि हमारा जो वाटर होगा वो पास आउट हो जाएगा. सो जो हमारा वाटर है वो फिल्ट्रेट कहलाता है. द फिल्टर्ड वाटर इज़ कॉल्ड फिल्ट्रेट एंड द रिमेनिंग इज़ रेसिड्यू. देन हमारे पास आता है क्लोरीनेशन. क्लोरीनेशन में हम क्या करवाते हैं? क्लोरीनेशन में हम क्लोरीन गैस का या सॉलिड क्लोरीन का यूज़ करवाते हैं वाटर को प्योरीफाई करने के लिए, जिससे वाटर के जर्म्स, उसके जो भी पार्टिकल्स होते हैं वो सेटल डाउन हो जाते हैं और जो जर्म्स होते हैं वो किल हो जाते हैं. ऑलराइट, आई होप कि ये रिवीजन आपके लिए यूज़फुल हो. आई विल सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. अल्लाह हाफिज़.